धरती और यो पर्यावरण बचाने का फर्ज। बात तो ठीक है, चल पेड़ पौधे लावांगे, पर्यावरण बचावांगे और लोगों ने भी सचेत करांगे। अम्मा, ओ अम्मा, कहाँ हो तुम? देखो ना, इस बर्फ की चादर ने तो मेरी झील को ढक ही लिया है। मुझे तो बहुत चिढ़ होती है इस मौसम से। ओ मेरी प्यारी बेटी, तू क्यों चिंता करती है? बर्फ के मौसम में तो बर्फ ही गिरेगी और बसंत में हरियाली। लेकिन अम्मा, इस मौसम में मेरी झील बर्फ से ढक जाती है, पता नहीं कब पिघलेगी ये बर्फ। अच्छा अम्मा, आप यहाँ कब से हो? मैं तो यहाँ सदियों से हूँ, महादेव के जमाने से। महादेव कैलाशपति? हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। वो अपने महादेव बाबा, नागों के रखवाले, पर्वतों के वासी, गंगा को अपनी जटाओं में समाने वाले नीलकंठ कैलाशपति। कौन होगा उनके जैसा? आज के जमाने में आज का मनुष्य कितना निर्दयी है, जो पेड़ पौधों को काटता है, झील झरनों को गंदा करता है और पशु पक्षियों का शिकार करता है। पेड़ पौधों की रक्षा करने के लिए वो फिर लौटेंगे, देखना बेटी तू, देखना। अरे भैया, तू कहाँ चली? झील को देखने के लिए मैं तो जाकर नाग माता के मंदिर की चौखट पर बैठूंगी और अपने पंखों को फड़फड़ाऊंगी। अरे भैया, तू क्यों चिंता करती है? तुझे तेरी झील वैसे ही मिलेगी, बर्फ पिघलेगी तो नदियों को पानी मिलेगा। नदियों को पानी मिलेगा और मनुष्य को जीवन, सब कुदरत का ही तो खेल है। लेकिन ये मनुष्य कितना नादान है, जो कुदरत का ही दुश्मन बन बैठा है। ये कुदरती तो है जो हमें संभालती है, कुदरत की गोद में ही तो हम सब फलते फूलते बड़े होते हैं। गा बेटी गा, कोई कुदरत का गीत गा। सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे, हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। ऊंचे पर्वत दुर्गम यानी, ऊंचे पर्वत दुर्गम यानी, झील की सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे, हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। एक चिड़िया का जतन तो देखो, एक चिड़िया का जतन तो देखो, मानव गलती करता तो ये उसको समझाए रे, हाँ भैया उसको समझाए रे। सृष्टि की सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे, हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। भैया, ओ भैया, कहाँ है तू? देख, मेरे ऊपर जमी बर्फ पिघल रही है और मैं जाग रही हूँ। तुम भी जागो ब्राज भैया, तुम भी जागो देवता। हम जाग रहे हैं प्यारी झील, तेरे किनारे खड़े हम कब से जाग रहे हैं? अपने लाल फूलों को खिलखिलाता देख, हम जाग रहे हैं। कहाँ है मेरी प्यारी भैया, जो मेरे ऊपर उड़ती और मेरे पानी को निर्मल रखती? कहाँ है मेरी प्यारी भैया? भैया, ओ भैया, कहाँ है तू? तेरे किसी कोटे में छुपी बैठी है, उठ जा भैया, तुझे तेरी झील बुलाती है। ओ मेरी प्यारी झील, मैं कहाँ सोई? मैं तो कब से इस बर्फ के बड़े से शीशे से तुझे निहार रही थी। लगता है ये नाग माता का कमाल है, 6 महीने बसंत ऋतु, 6 महीने बर्फ की चादर। हाँ, कोई घर आकर तेरे पानी को गंदा न कर दे और ना हमारी तपस्या को भंग करे। ओ भैया, कहाँ है तू? देख, मौसम बदला और दूर दूर से सैलानी आने लगे। मंदिर की घंटियाँ बजी तो मेरी नींद टूटी। आने दो, आने दो, सबका स्वागत है। स्वागत है, स्वागत है, सबका स्वागत है। लेकिन अम्मा, मैं नहीं चाहती कि कोई यहाँ आए और पेड़ पौधों को काटे और पशु पक्षियों को हानि पहुँचाए। ओ मेरी प्यारी बेटी, है तो तू नन्ही सी लेकिन कितनी समझदार। आओ बच्चों, हम सब मिलकर गाते हैं प्रकृति की शान में एक गीत। वन में वृक्षों का वास रहने दो, वन में वृक्षों का वास रहने दो, झील झरनों में सांस रहने दो, झील झरनों में सांस रहने दो। वृक्ष होते हैं जंगल के वास्त्र, हाँ जंगल
अच्छी प्रस्तुति। अब मैं ये ट्रिपल एस भाग ले। आजकल किधर चिड़िया पे अपना स्मार्ट होने लगी। रे तू क्या हमने फद्दू समझ रहा है? अभी ज्यादा स्मार्ट है। रे रे दे तू है क्या टोटे कटर में स्मार्ट? ना भाई पेड़ पौधे लगाने में स्मार्ट। ना ना भाई पानी वेस्ट बनाने में स्मार्ट। ना भाई बारिश का पानी बचाने में स्मार्ट। रे कहने लग रहा भूमि बंजर बनाने में स्मार्ट। ना भाई कहने लग रहा पेड़ पौधे लगा के धरती और पर्यावरण बचाने में स्मार्ट। रे इतने पेड़ लगा वन विभाग आला दो रहे। वन विभाग आले 12,60,000 पौधे फ्री में देने लग रहे हैं। और क्या कहते हैं वन विभाग आले सारिया चीज वन विभाग आले दे देंगे। तुम्हारा क्या फर्ज रह जाएगा? क्या फर्ज? पेड़ पौधे लगा के धरती और पर्यावरण बचाने का फर्ज। बात तो ठीक है ऐसे। चल पेड़ पौधे लावांगे पर्यावरण बचावांगे और लोगों ने भी सचेत करांगे। अम्मा ओ माँ कहाँ हो तुम? देखो ना इस बर्फ की चादर ने तो मेरी झील को ढक ही लिया है। मुझे तो बहुत चिढ़ होती है इस मौसम से। ओ मेरी प्यारी बेटी तू तो क्यों चिंता करती है? बर्फ के मौसम में तो बर्फ ही गिरेगी और बसंत में हरियाली। लेकिन अम्मा इस मौसम में मेरी झील बर्फ से ढक जाती है। पता नहीं कब पिघलेगी ये बर्फ। अच्छा अम्मा आप यहाँ कब से हो? मैं तो यहाँ सदियों से हूँ महादेव के जमाने से। महादेव कैलाशपति? हाँ कुछ ऐसा ही समझ लो। वो अपने महादेव बाबा नागों के रखवाले पर्वतों के वासी गंगा को अपनी जटाओं में समाने वाले नीलकंठ कैलाशपति। कौन होगा उनके जैसा? आज के जमाने में आज का मनुष्य कितना निर्दयी है जो पेड़ पौधों को काटता है झील झरनों को गंदा करता है और पशु पक्षियों का शिकार करता है। पेड़ पौधों की रक्षा करने के लिए वो फिर लौटेंगे। देखना बेटी तू देखना। अरे भैया तू कहाँ चली? झील को देखने के लिए मैं तो जाकर नाग माता के मंदिर की चौखट पर बैठूंगी और अपने पंखों को फड़फड़ाऊंगी। अरे भैया तू क्यों चिंता करती है? मुझे तेरी झील वैसे ही मिलेगी। बर्फ पिघलेगी तो नदियों को पानी मिलेगा। नदियों को पानी मिलेगा और मनुष्य को जीवन सब कुदरत का ही तो खेल है। लेकिन ये मनुष्य कितना नादान है जो कुदरत का ही दुश्मन बन बैठा है। ये कुदरती तो है जो हमें संभालती है। कुदरत की गोद में ही तो हम सब फलते फूलते बड़े होते हैं। गा बेटी गा कोई कुदरत का गीत गा। सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे। हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। ऊंचे पर्वत दुर्गम यानी ऊंचे पर्वत दुर्गम यानी झील की सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे। हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। एक चिड़िया का जतन तो देखो एक चिड़िया का जतन तो देखो। मानव गलती करता तो ये उसको समझाए रे। हाँ भैया उसको समझाए रे। सृष्टि की सुंदरता को मैं तुमसे बतलाऊं रे। हाँ भैया तुमसे बतलाऊं रे। भैया ओ भैया कहाँ है तू? देख मेरे ऊपर जमी बर्फ पिघल रही है और मैं जाग रही हूँ। तुम भी जागो ब्राज भैया तुम भी जागो देवता। हम जाग रहे हैं प्यारी झील तेरे किनारे खड़े हम कब से जाग रहे हैं? अपने लाल फूलों को खिलखिलाता देख हम जाग रहे हैं। कहाँ है मेरी प्यारी भैया जो मेरे ऊपर उड़ती और मेरे पानी को निर्मल रखती? कहाँ है मेरी प्यारी भैया? भैया ओ भैया कहाँ है तू? तेरे किसी कोटे में छुपी बैठी है। उठ जा भैया तुझे तेरी झील बुलाती है। ओ मेरी प्यारी झील मैं कहाँ सोई? मैं तो कब से इस बर्फ के बड़े से शीशे से तुझे निहार रही थी। लगता है ये नाग माता का कमाल है। 6 महीने बसंत ऋतु 6 महीने बर्फ की चादर। हाँ कोई घर आकर तेरे पानी को गंदा न कर दे और ना हमारी तपस्या को भंग करे। ओ भैया कहाँ है तू? देख मौसम बदला और दूर दूर से सैलानी आने लगे।
लगे, मंदिर की घंटियां बजी तो मेरी नींद टूटी। आने दो सबका स्वागत है। स्वागत है, स्वागत है, सबका स्वागत है, लेकिन अम्मा मैं नहीं चाहती कि कोई यहाँ आए और पेड़ पौधों को काटे और पशु पक्षियों को हानि पहुँचाए। ओ मेरी प्यारी बेटी, है तो तू नन्ही सी लेकिन कितनी समझदार। आओ बच्चों, हम सब मिलकर गाते हैं प्रकृति की शान में एक गीत। वृक्षों का वास।